92.7 बिग एफएम पर। लव यू भाऊजी। सही पकड़े हैं। इस जगह का हमको बहुत याद आएगा, बहुत याद आएगा। हमारा घर हमसे छूट जाएगा। और कितने प्यार से लड्डू के भैया ये घर बनाए हैं। ओए भैया, ये हमारे प्यारे घर पर वो बिल्लू डूजर चल जाएगा। अभी इट्स नॉट बिल्लू डोजर, इट्स बुलडोजर। सही पकड़े हैं। लव यू भाऊजी। सही पकड़े हैं। 92.7 बिग एफएम पर।